देखिए सीजीएल 2023 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या किया देखो, द मार्क प्राइस ऑफ ए बुक is Rs 500 है ना, but the retailer gets discount 30% if the shopkeeper sells the book at mark price है ना। तो प्रॉफिट परसेंटेज बताओ। देखो 30% डिस्काउंट दिया है, मैंने यानी दुकानदार जिधर से खरीद कर लेकर आया ना वहीं से 30% डिस्काउंट, यानी 10 में मार्क प्राइस लगा था 10, अब डिस्काउंट 3 में, यानी ये कितने में खरीदा, 7 में खरीदा है ना। तो 30% डिस्काउंट मतलब तो ऐसा होती है कि 10 मार्क प्राइस लगा था और 7 में शॉपकीपर को दिया रिटेलर ने। अब शॉपकीपर ने क्या किया, शॉपकीपर ने फिर उसको मार्क प्राइस में बेच दिया उसको, यानी 7 में देखो फिर उसको उसने 10 में बेच दिया, यानी देखो 7 में खरीद कर लेकर आया और 10 में बेच दिया, तो कितना प्रॉफिट, 3 प्रॉफिट है ना। तो 1/7 होती है कितना, 14.28%, तो 3/7 कितना होगी, इससे 3 गुना होगी ना, तो 42.8% अप्रोक्सीमेट हो जाएगी है ना, यानी बी ऑप्शन सही होगा है ना। तो देखो ये डिस्काउंट वाला फिर भी आ सकता है।